एवरीवन। तो आज फ्लिपकार्ट से हमने कल ऑर्डर किया था जेब्रोनिक्स का एक वाजा, तो हमारा आ चुका है। अब उसका हम अनपैकिंग के दिखाएंगे आपको। देखते हैं अनपैकिंग करके क्या क्या सामान आया और कैसा उसका साउंड क्वालिटी है, कैसा वो बजता है। फ्लिपकार्ट से तो वो जस्ट डिलीवरी हो गया, वो भी ज़्यादा महंगा था, इसीलिए 12,000 का था। तो आज उसका हम अनपैकिंग आपको दिखाएंगे। हेलो गाइज, ये हमारा जेब्रोनिक्स का बाजा है जो कि आ चुका है आज, और इसे अनपैकिंग करने वाले हैं। अभी देख सकते हैं 12,000 का है और ये इसका वेट है अभी 10 kg है। इसका अभी अनपैकिंग कर रहे हैं, अमित भाई कर रहे हैं। ये देखिए अभी ये अनपैकिंग हो रहा है अभी। उसके बाद दिखाते हैं आप लोग को बाजा में कैसे इसके साउंड क्वालिटी है। पैकिंग एक नंबर है, जबरदस्त पैकिंग, तो बढ़िया गुड। जेब्रोनिक्स देख सकते हैं आप, साउंड बार लिखा हुआ है। ओ भाई गजब का है। और ये दिखाता है इसका साउंड क्वालिटी, इसका देख सकते हैं सारा चीज़ यहाँ पे। जैसा कि देख सकते हैं आप, इसका पैकिंग बहुत अच्छा है, लेकिन साउंड क्वालिटी हम लोग को देखना है। जेब्रोनिक्स का है ये 12,000 का। देख सकते हैं अनबॉक्स हो चुका है। इसका जो है कवर निकाल रहे हैं अभी। जेब्रोनिक्स का है। अभी इसका साउंड क्वालिटी हम देखते हैं। अभी इसका स्पीकर है, ये है। तो ये पूरा हमारा अनपैकिंग हो चुका है। ये तो फ्लिपकार्ट से ऑर्डर हुआ है। क्वालिटी एक नंबर अच्छा दिख रहा है और दिखने में लुक भी अच्छा जेब्रोनिक्स का है। और इसका आप साउंड क्वालिटी देखते हैं। इसका एक रिमोट मिला है, केबल वगैरह सारा चीज़ मिला है, और दो छोटा छोटा है वहाँ से, और एक बड़ा सा स्पीकर है। ये रिमोट भी इसका है, जेब्रोनिक्स का ही दिया हुआ है, सारा चीज़ कंपनी का है। तो अब इसका साउंड क्वालिटी हम चेक करते हैं। ये अनबॉक्सिंग पूरा हो गया, देख सकते कितना अच्छा पैकिंग करके दिया गया है फ्लिपकार्ट से। साउंड क्वालिटी आप देख सकते हैं अभी, ये इसका साउंड क्वालिटी देख सकते हैं आप, बच चुका है अभी। एक साउंड दीजिए। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, ये हमारा अनबॉक्स हो चुका है। और अनबॉक्स होने के बाद इसका हम सामान देखें तो वो HD डाटा केबल दिया गया है, और रिमोट भी दिया गया है, और दो बास दिया हुआ है, एक स्पीकर दिया हुआ है। स्पीकर बहुत बड़ा है, और इसका जो साउंड क्वालिटी है एक नंबर है। तो आप ट्राई करना चाहते हैं तो आप भी एक बार ऑर्डर कर सकते हैं फ्लिपकार्ट से। फ्लिपकार्ट में ये अवेलेबल है। ओके गाइस, थैंक यू। आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए।